नमस्कार आपण मैंने कम आलू रे कम टाइम रे आपण मैंने तरकारी बनातु पूरी सहित आपण मैंने खातु आपन को बहुत भल लगे। आलू को आपण मैंने भल भाव धोईदेवे चार्टा सीटी मारे कुकर ठंडा है ढाकुणा खोलदेवे आलू ये पानी काढ़ीदेवे आम ये आलू सब चोपा हो छड़ेदवा। तापर ये मसला आमको कौन कौन दरकार ये मुझे गोटे प्याज काटी आ कंचा लंका 3टा काटी आउ टमाटो ये मुझे गोटे लंबा लंबा काटी ये मुझे कड़ी पत्र किसी नहीं शुक्ला लंका मुझे 3टा कौचे भांगी देती ये मुझे अदा रसुण पेस्ट गोटे चामच नहीं आम ये कढ़ाई बसवा कढ़ाई गरम है मुझे 3 चामच तेल पकाउची ये मुझे सोरिष किसी पकई ये मुझे जीरा गोटे चामच पकई ये मुझे शुक्ला लंका पकई तापर ये मो पियाज पकई तापर मु कंचा लंका पकई तापर हूँ जो कड़ी पत्र पकई तापर आपको आम भल भाव में मिसईदवा भल भाव में मिसईदवा पियाज को लाइट ब्राउन आसवा जाए तापर आम ये अदा रसुण पेस्ट पकईया तापर आम हूँ भल भाव में मिसईदवा आम ये भल भाव में मिसईया लाइट ब्राउन पर्यंत तापर ये आम टमाटो पकईया तापर भल भाव में मिसईदवा तापर हूँ आम ये पानी अल्प दवा तापर हूँ भल भाव में मिसईदवा हूँ जमीक टमाटो हूँ मेल्ट होगा जाए तापर ये आम लंका गुंड गोटे चामच तापर ये हल्दी गुंड गोटे चामच तापर लुण स्वाद अनुसार धनिया पाउडर गोटे चामच तापर ये गरम मसला गोटे चामच तापर आम हूँ भल भाव में मिसईदवा भल भाव में आम मिसईदवा जमीक मसला हूँ तेल छाड़ा जाए ये मसलार तेल छाड़ी देती अल्प पानी आउ टे दवा तापर देख भल भाव में मिसईदवा मसला को आम भल भाव में पूरा कषीदवा मसलार तेल छाड़ा जाए ये मसलार तेल छाड़ी देती आलू को आम ये दाबीदवा दाबिक आलू को आम ये सब आलू पकईदवा सब आलू ये पकई सारापर भल भाव में मिसईदवा ये आम हूँ पानी दवा आपन केते हूँ ग्रेवी दरकार से हिसाब से आपण मैंने पानी ये देदेवे पानी ये फुटी आसी सारापर ये बेसन किसी नहीं आम ए किसी पानी नहीं भल भाव में मिसईदवा तापर ये तरकारी जमी फुटुचे आम हूँ ये पकईया ये जमीक पकईया हूँ तरकार ग्रेवीटा जो मोटा होपर हूँ भल भाव में मिसईदवा तापर ये भल भाव में मिसई सारापर आपण मैंने किसी समय फुटेबे तापर आपण तरकारी ये देखो पूरी पूरा परफेक्ट तरकारी रेडी हो जाए आपड़ जब चाहिए ये धनिया पत्र किसी पकई पारे।